ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है सेहत के सवाल जवाब स्पेशल में। हमारे साथ मौजूद हैं वैद्य वृंदा राव जी। उनसे दर्शकों के सवाल हम पूछ रहे हैं, बहुत अच्छे जवाब वो दे रही हैं, बता रही हैं। एक दर्शक ने पूछा था कि दही जो है वो कफ बनता है, उसको कैसे खाएं। उन्होंने बताया उसको सर्दियों में कैसे खाना चाहिए, लेकिन हम गर्मी में हमारी आदत होती कि हम उसमें जीरा और ये दूसरी चीज़ें हम उसके अंदर डाल लेते हैं ताकि पाचन ठीक रहे, हींग है जैसे। तो क्या सर्दी में भी ये डाल के खा सकते हैं? सर देखिए, ये जो आप बता रहे हैं कि जीरा पाउडर, पुदीना है या सेंधा नमक, काला नमक है, ये जो चीज़ें हैं ये गर्मियों में उपयोग करने का चीज़ है। हींग भी, और ये हम गर्मियों में इस्तेमाल करते हैं दही के अंदर। अभी सर्दियों में पर्टिकुलर ये सीजन में काली मिर्च का पाउडर ज़्यादा उपयोगी रहता है, और उसका जो कफ बनने का टेंडेंसी है, या अजवाइन का पाउडर सेक के पर्टिकुलरली ये दो द्रव्य ही अभी डालना उपयुक्त रहता है। अच्छा, जैसे छाछ यदि पिए हम इस मौसम में भी, तो उसमें भी काली मिर्ची डालें? काली मिर्च डालें, बिल्कुल। तो चलिए, बहुत अच्छी जानकारी है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मुकेश है, 19 वर्ष, जयपुर से। इन्हें पाइल्स की बीमारी है। शौच के समय इन्हें दर्द होता है, खून भी आता है, इनके मल द्वार पर मस्सा हो गया है। ये जानना चाहते हैं कि इसका इलाज कैसे होगा और क्या क्या परहेज इन्हें करना चाहिए। इसी तरह से प्रदीप नायक है, बीकानेर से। ये कह रहे हैं इन्हें भी कुछ दिनों से पाइल्स की परेशानी है, इसका इलाज इन्हें जानना है। और वीके कुमावत है, 18 वर्ष। ये कह रहे हैं इन्हें कई वर्ष से कब्ज की समस्या है, काफ़ी परेशान है, इन्हें इसका इलाज जानना है। कब्ज की बात हमने इसलिए की क्योंकि जो पहले शो किए हैं उसमें पाइल्स, कब्ज, फिशर, इन सब का आपस में कोई ना कोई संबंध सामने आता रहा है। बिल्कुल। पाइल्स का जो हम थोड़ा सा हिस्ट्री कभी पेशेंट का लेते हैं तो ये पता लगता है कि उसको कब्ज की एक क्रॉनिक कंडीशन बनी हुई रहती है, और जब वो सीवियर हो जाती है, यानी वो कब्ज बढ़ जाती है, तो वो पाइल्स के रूप में उसको होता है। उसमें कारण ये है कि जो खान पान है, आप खाने में बहुत सॉलिड इंटेक करते हैं और लिक्विड का प्रोपोर्शन कम रहता है। उसमें भी फिर सिर्फ पानी पीना नहीं, यानी पतली दाल लेना या रस्से वाली सब्जी खाना, उस तरह की तरल पदार्थ का प्रोपोर्शन जब हम बढ़ा देते हैं और सॉलिड इंटेक कम करते हैं, तो भी वो पचने में हल्का हो जाता है और मल को शुष्क और कठिन नहीं होने देता। जब इस तरह का मल बनता है और उसको हम पास करने जाते हैं तो वो मल द्वार पे अटकता है, वो पेनफुल इवैक्यूएशन होता है, और पेशेंट मोशन जाने से भी डर लगता है उसको और खाने से भी डर लगता है, ऐसी स्थिति हो जाती है। तो पर्टिकुलरली इस समय में कुछ चीज़ें हैं कि आप दूध में, रात के समय दूध में 8-10 पीस बड़ी मुनक्का के बीज निकालकर, उबालकर और मुनक्का चबाकर उसके ऊपर दूध पीना चाहिए। जिनको खुश्की की वजह से होता है वो दूध के अंदर 1 चम्मच गाय का देसी घी ऐड करके और उसको रात को गर्म पी सकते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ एरंड पाक करके एक एरंड पाक, उसको 2 या 3 चम्मच रात को गर्म दूध में लेके सोना चाहिए। और कुछ चूर्ण भी आते हैं, जैसे त्रिफला चूर्ण बहुत सब लोगों का बहुत प्रख्यात है, सब लोग जानते हैं। त्रिफला चूर्ण इस सीजन में यष्टि मधु चूर्ण के साथ में आपको रात को थोड़ा सा गर्म पानी से इसका सेवन करना चाहिए, जिससे कि पेट साफ रहे, आप मल को शुष्क ना होने दें, और हमारी एक रेगुलरिटी पेट साफ रखने की हम रखें, तो पाइल्स को इस हद तक बढ़ने ना दिया जाए कि वो हमारी इतनी कंडीशन खराब कर दे। तो थोड़ा सा ये क्योंकि ट्रांजैक्शन पीरियड है, इसलिए हमें उसका मतलब थोड़ा सा सावधान होके चलेंगे। जो क्रॉनिक पेशेंट है तो उनको फायदा मिलेगा इसमें। और जो खाने का जो तरीका है, खाने के जो गुण हैं, वो हमें किस तरीके से भोजन लेने पर मिल सकते हैं, इसकी जानकारी हमें सिर्फ आयुर्वेद ही देता है। और दुनिया का ये ज्ञान अब विभिन्न वैज्ञानिक अपनी रिसर्च में भी साबित कर रहे हैं। हमारा जो खाना होता है उसमें रस भी होते हैं कई तरह के, तो ये सारा अनुपात सही रहेगा तो आपको पेट सही रहेगा, और पेट ठीक रहेगा तो पाइल्स वगैरह ये होंगी ही नहीं। अगला जो सवाल है वो हमें भेजा है राम कुमार ने, 14 वर्ष इनकी उम्र है। ये कह रहे हैं मुझे सुबह सुबह उल्टियाँ होती है, इसका इलाज क्या है? सिर्फ 14 वर्ष इनकी उम्र है, सुबह इनको उल्टियाँ की शिकायत रहती है। उल्टी का शिकायत का वजह एक तो सुबह सुबह पेट में एसिडिटी होना या गैस बनना, कब्ज रहना भी वन ऑफ द रीज़न है। जब
आयुर्वेद ऐसा मानता है कि जब आपका पेट साफ नहीं होता और कोई चीज आप सुबह सुबह लेते हैं तो वो बैक पुश होके ऊपर की तरफ एक ऊपर उछाल मारता है, ऊर्ध्व गति उसकी होती है वायु की, और उसकी वजह से भी आता है। तो इस समय में उनका पर्टिकुलर रीजन क्या है वो भी फाइंड आउट करना पड़ता है, वो हिस्ट्री टेकिंग में जाके, कि लिक्विड लेने से भी कई बार लिक्विड मात्रा, दूध पीने की इच्छा नहीं है पर चूंकि पेरेंट्स बोलते हैं कि नहीं जाने से पहले दूध लेना है, उसकी इच्छा के नहीं होने पर भी, तो वो फिर वो उल्टी के रूप में बाहर आ जाता है। और कई लोगों को कफ, चेस्ट में कफ जमा रहता है तो भी सुबह सुबह कुछ खाने पीने की इच्छा नहीं होती, और कफ की वजह से भी वो उल्टी के रूप में जो भी खाया पिया होता है वो निकल जाता है। कई बार वो थोड़ा दिन उगने के 2-3 घंटे बाद वो लोग सेटल होते हैं और फिर कुछ खाते हैं तो वो अंदर रह जाता है। ऐसी स्थिति में ऐसा एक सितोपलादी चूर्ण आप शहद से चाट सकते हैं। गोजीवादी काढ़ा है, एक वासा सिरप आता है, वो भी आप 5 से 10 ml सुबह उसको पी सकते हैं। द्राक्षावलय करके एक चटनी आता है द्राक्ष का यानी किशमिश का, उस चटनी को भी आप ले सकते हैं, चाट सकते हैं। यानी चाटने वाला अगर कुछ द्रव्य है तो वो चाटने से हमारा जो सलाइवा उसमें मिक्स होके जाता है, फिर वो उल्टी के फॉर्म में बाहर नहीं आता। अच्छा, पेट के लिए जो आपने बताया ये द्राक्षा जिसके अंदर किशमिश होती है, तो ऐसा कहते हैं कि आप किशमिश रात को भिगो दें, सुबह खा पी सकते हैं। इसकी जो संख्या है वो 10 से 25 या 30 इतनी भी रखी जा सकती है। यदि इनके साथ तो मुनक्के भी हम ले लें भिगो के, तो ये दोनों लिए जा सकते हैं लगातार? हाँ, देखिए किशमिश और मुनक्का दो अलग चीज हैं। किशमिश ड्राइड ग्रेप्स है और मुनक्का उसी की एक दूसरी वैरायटी है, लेकिन दोनों का कार्य अपना गुण अलग है। जो मुनक्का है, बड़ी मुनक्का, वो लगभग पेट साफ करने के लिए ही और रात के समय ही खाई जाती है। और जो किशमिश है उसमें एक फ्रूट होने का वजह से फ्रुक्टोज है और मल्टीविटामिन होने की वजह से जो हम कमजोरी को दूर करते हैं, या शरीर में ड्राइनेस हो गई है, शुगर की कमी हो गई है, ऐसी स्थिति में वो एक, क्योंकि ड्राई फ्रूट है तो वो हमें एक पोषण का काम करता है। तो उसका काम जो बड़ी मुनक्का का वो तो पेट साफ लाने का है और किशमिश का काम पोषण का है। दोनों में अंतर है। अच्छा, इसलिए साथ नहीं लेने साथ नहीं लेना है। एक को सुबह लीजिए, बड़े किशमिश को सुबह आप चबा के खाइए और शाम को रात के समय बड़ी मुनक्का को लीजिए। अगला सवाल है वो हमें भेजा है, एक महिला दर्शक हैं, वो कह रही हैं कि इनके पीरियड समय पर नहीं आते हैं, कई बार 1-1 महीने तक ऐसा होता है और इनको हैवी पीरियड्स की दिक्कत भी रहती है, ये इसका इलाज जानना चाहती हैं। देखिए, पीरियड्स में कोई भी गड़बड़ी होता है, यानी पीरियड का समय पर आना, जो भी आपकी डेट है, महिला का जो भी डेट है, उससे वो निश्चित समय पर नहीं आकर अगर वो जल्दी आ जाती है, 20-22 दिन में आता है, या वो डेट को क्रॉस करके प्रोलॉन्ग हो जाता है 30 की जगह 35-40 या और ज़्यादा, तो ये दोनों ही गड़बड़ है। जल्दी आना भी गड़बड़ है और लेट आना भी, डिले होना भी गड़बड़ है। दोनों के कारण अलग अलग हैं दोनों ही हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से, ऐसा आयुर्वेद भी मानता है। और इसको रेक्टिफाई करने के लिए दोनों चीज़ जो है, हमारा खान पान या आहार विहार दोनों, जिसको हम फॉलो नहीं करते हैं, स्वस्थ, इसका क्वेश्चन मतलब इसका जवाब एक प्रश्न में है कि स्वस्थ पीरियड्स लाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। यानी एक जो प्रैक्टिस अभी हमारे पीसीओडीज आजकल ये बढ़ने से या इरेगुलर मेंसेस का जो प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ने का जो एक सामान्य कारण आयुर्वेद मानता है, वो ये है कि जो पीरियड्स के दौरान जो प्रोटोकॉल्स बताए गए हैं पालन करने के, वो लोगों की या तो जानकारी नहीं है, रुचि नहीं है, परंपरा करके उसको फॉलो नहीं हो रहा है। जैसे जो पीरियड्स के 5 दिन या 7 दिन का एक हम प्रोटोकॉल नॉर्मल डेज बांधते हैं, तो 3 से 5 दिन तक हम कुछ खट्टा खाने का हमारे दादी नानी मना करते थे कि आपने पीरियड्स के दौरान अचार नहीं खाना है, नींबू नहीं खाना है, इस तरह की दही नहीं खाना है। तो खट्टी चीज़ें खाने का एक निषेध होता था कि ये नहीं करना है। उसका एक साइंटिफिक रीज़न ये है कि खट्टी चीज़ें उस दौरान खाने से जो एंडोमेट्रियम है यूट्रस का, उसमें क्योंकि वो हाईली उस टाइम ब्लड वेसल्स उस टाइम फ्लशी होता है, उसके बाद में वो उसमें स्वेलिंग आ जाती है।
खट्टापन ज़्यादा मात्रा में महिलाएं पसंद करती है खट्टा खाना, पर उन दिनों में नहीं खाना चाहिए, या उसका नहीं खाना ही एक है, कम खाना नहीं बोलूँगी मैं, नहीं खाना ही उसके लिए उचित होता है 5 दिन। तो वो आगे जाके आपकी साइकिल को डिस्टर्ब करता है, यानी आपकी खट्टी चीज़ खाने से ब्लड में एसिड का पीएच वैल्यू बढ़ जाता है, और उसका रिजल्ट आता है हमें नेक्स्ट पीरियड में दिखाई देगा कि हमारे पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं, और हार्मोन्स भी इरेगुलर, जो एंडोमेट्रियम वापस रिपेयर होती है तब वो एक्शन हमें दिखाई देता है। तो मेरे ख्याल से ये लोगों को, ये जो पुराने हमारे प्रोटोकॉल्स हैं पीरियड्स के टाइम फॉलो करने के, उसको जागरूकता बढ़ा के इन चीज़ों की साइंटिफिक, इसके पीछे क्या साइंस छुपा है उसको बता के लोगों को जोड़ना चाहिए, और महिलाओं की और बच्चियों की इसमें फॉलोइंग करवानी चाहिए। हेलो डॉक्टर में अभी समय हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी हमारे सवाल जारी रहेंगे। देखते रहें पत्रिका टीवी।